हेलो डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी विल स्टार्ट विद द क्रैश कोर्स फॉर योर एमएसटी सीटी 2020। सी हाउ वी आर गोइंग टू प्रोसीड फॉर दिस क्रैश कोर्स। आई विल सिलेक्ट अ पर्टिकुलर चैप्टर इन एवरी क्लास एंड वी विल डू द एनालिसिस ऑफ दैट पर्टिकुलर चैप्टर अकॉर्डिंग टू द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। अब ये एनालिसिस कैसे होगा, लेट्स सी। इफ यू स्टार्ट विथ मेजरमेंट, ओके, वी हैव एनालिसिस ऑफ फोर डिफरेंट पेपर्स। 2019 I have analysis of three papers and 2018 I have analysis of one paper. On 2nd of May, there were two shift, morning shift and afternoon shift. Morning shift में इस chapter से दो questions आए थे. Out of 50, question number 3 and question number 35 was from measurement. So in this paper, there were two questions from this chapter. उसी दिन आफ्टरनून शिफ्ट के क्वेश्चन नंबर 23, 32 एंड 33, मतलब थ्री क्वेश्चंस वेयर फ्रॉम द चैप्टर ऑफ मेजरमेंट। ऑन द नेक्स्ट डे, दैट इज 3rd May 2019, मॉर्निंग शिफ्ट, देर वेर टू क्वेश्चंस फ्रॉम दिस चैप्टर, क्वेश्चन नंबर 15 एंड क्वेश्चन नंबर 46। दैट मीन्स टू क्वेश्चंस वेयर फ्रॉम दिस चैप्टर। 2018 क्वेश्चन नंबर 42, दैट मीन्स ओनली वन क्वेश्चन वॉज फ्रॉम द चैप्टर ऑफ मेजरमेंट। Okay, so if you analyze all the previous year's questions, you will come to know that we should know three important points from this chapter. Number one, units and dimensions of different physical quantities. Number two is a dimensional analysis, and number three is error calculation. So if you want to solve the CET based questions on measurement, hame in 3 points ko learn karna bahut zaruri hai. So in today's lecture, that is lecture one, I will cover units and dimension. That means how to find the units and the dimensions. In lecture two, we will talk about the dimensional analysis, and in lecture three, we will solve the problem based on error calculations. Okay. So let's start with the first class where I will teach you how to find the dimensions of different physical quantity provided you know the formula for the particular quantity. Okay. Now, the very first quantity, I'll select some important physical quantities which will help you to find the dimensions of any physical quantity. So the very first quantity is force, jisko frequently bahut sare form mein hame use karna padta hai. Okay. Force is calculated as mass into acceleration. So I know the formula for force. अब बताइए मास का यूनिट क्या है? द यूनिट फॉर द मास इज किलोग्राम। व्हाट इज द यूनिट फॉर एक्सेलरेशन? द यूनिट फॉर एक्सेलरेशन इज मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। सो कैन वी राइट द सेम थिंग एज किलोग्राम रेस टू वन मीटर रेस टू वन, सेकेंड स्क्वायर डिनोमिनेटर में है, ऊपर शिफ्ट करेंगे तो एस माइनस टू। सो इसके डायमेंशन क्या हुए? डायमेंशन हुए एम वन, एल वन एंड टी टू द पावर ऑफ माइनस टू। यू आर गेटिंग? द सेकेंड फिजिकल क्वांटिटी इज प्रेशर। Now, we know the pressure is calculated as force upon area. Correct? How do we calculate force? Force is calculated as mass into acceleration divided by area. So, pehle humne formula simplified kiya. Now, tell me what is the unit for mass? The unit for mass is kilogram. What is the unit for area? Area ka unit hai meter square. Acceleration ka unit is meter per second square. You are clear? Now see, one of the meter gets cancelled. तो इसे सिंप्लीफाई करके हम लिख सकते हैं किलोग्राम रेस टू वन, यहां एक मीटर बचा उसको ऊपर शिफ्ट करो, इट विल बी मीटर इनवर्स। इसको शिफ्ट करेंगे तो इट विल बी सेकेंड स्क्वायर इनवर्स। तो इसके डायमेंशन के जी वन है तो एम वन, एम माइनस टू है सो एल रेस टू माइनस वन एंड टी रेस टू माइनस टू। इज दिस क्लियर एवरी वन? ओके, द थर्ड फिजिकल क्वांटिटी विल बी अ वर्क डन। Now we know that the work done W is calculated as force into displacement. Now force ko simplify karo, force is mass into acceleration into displacement. Now what is the unit for mass? The unit for mass is kilogram. What is the unit for acceleration? It is meter per second square, and displacement we measure in the units of meter. Okay, so this we can write as kg raised to 1, meter meter, so meter raised to 2, second square upper shift ho jaye, to second square inverse. So students, what will be the dimensions now? M1, L2 and T to the power of minus 2. Is this clear? Let us discuss the fourth quantity. The fourth quantity is an impulse. Now we know that impulse is denoted by the letter J.
एंड इम्पल्स इज कैलकुलेटेड एज फोर्स मल्टीप्लाइड बाय टाइम। अब फोर्स को सिंप्लीफाई करो तो फोर्स को हम लिखेंगे मास इनटू एक्सेलरेशन मल्टीप्लाइड बाय टाइम। नाउ टेल मी व्हाट इज द यूनिट फॉर मास, इट इज किलोग्राम। यूनिट फॉर एक्सेलरेशन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, एंड टाइम भी मेजर इन द यूनिट ऑफ सेकेंड, तो एक सेकेंड कैंसिल्ड। तो इसे कैसे लिखेंगे, केजी रेस टू वन मीटर रेस टू वन, वन सेकेंड इज इन द डिनोमिनेटर, उसको ऊपर लेके आना, सो एस रेस टू माइनस वन। तो इसके डाइमेंशंस क्या हुए, डाइमेंशंस आर एम वन एल वन एंड टी टू द पावर ऑफ माइनस वन। आई होप यू आर क्लियर। सो सबसे पहले हमें उस पर्टिकुलर फिजिकल क्वांटिटी के फॉर्मूला को सिंप्लीफाई करना है, फिर उसके यूनिट्स को सिंप्लीफाई करो, एंड देन यू कैन डायरेक्टली राइट दी डाइमेंशंस फॉर इट। जस्ट हैव अ लुक एट दिस, देन वी विल प्रोसीड विद द नेक्स्ट फिजिकल क्वांटिटी। नाउ द फिफ्थ फिजिकल क्वांटिटी इज अ टॉर्क। नाउ हाउ डू वी मेजर द टॉर्क, द टॉर्क इज डिनोटेड बाय द सिंबल टाउ। एंड दिस इज बेसिकली अ फोर्स इन टू द परपेंडिकुलर डिस्टेंस, करेक्ट। अब फोर्स को हम कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, मास इनटू एक्सेलरेशन इनटू डिस्टेंस। तो मास का यूनिट है केजी, एक्सेलरेशन का यूनिट है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, एंड डिस्टेंस वी मेजर इन द यूनिट्स ऑफ मीटर। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो केजी वन मीटर स्क्वायर एंड सेकेंड रेस टू माइनस टू। सो व्हाट आर द डाइमेंशंस, वी हैव एम वन एल टू एंड टी टू द पावर ऑफ माइनस टू। इज दिस क्लियर? नाउ आफ्टर टॉर्क द नेक्स्ट फिजिकल क्वांटिटी इज मोमेंटम। वी आर बेसिकली टॉकिंग अबाउट द लीनियर मोमेंटम। नाउ स्टूडेंट्स जस्ट रिकलेक्ट द फॉर्मूला फॉर मोमेंटम। द मोमेंटम इज कैलकुलेटेड एज, मोमेंटम को डिनोट करते हैं पी से, एंड इट इज कैलकुलेटेड एज मास इनटू वेलोसिटी। नाउ व्हाट इज द यूनिट फॉर मास, द यूनिट फॉर मास इज केजी। वेलोसिटी का यूनिट क्या है, तो वेलोसिटी का यूनिट है मीटर पर सेकेंड, तो इसे सिंप्लीफाई करो तो केजी वन मीटर वन सेकेंड इनवर्स। तो डाइमेंशंस क्या हुए इसके, एम वन एल वन एंड टी टू द पावर ऑफ माइनस वन। इज दिस क्लियर एवरीवन? द नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट फिजिकल क्वांटिटी इज एनर्जी। अब देखिए, वेन एवर दे आस्क यू द डायमेंशन ऑफ एनर्जी, यू सिंपली थिंक अबाउट द काइनेटिक एनर्जी। व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर काइनेटिक एनर्जी, द फॉर्मूला फॉर काइनेटिक एनर्जी इज गिवन बाय हाफ एम इंटू वी स्क्वायर। नाउ हाफ इज अ नंबर, नो यूनिट। मास का यूनिट क्या है, द यूनिट फॉर मास इज केजी। वेलोसिटी का यूनिट इज मीटर पर सेकेंड, लेकिन स्क्वायर है तो मीटर स्क्वायर सेकेंड स्क्वायर, तो इसे सिंप्लीफाई करेंगे के जी वन मीटर स्क्वायर एंड सेकेंड स्क्वायर इनवर्स। सो इसके डायमेंशन क्या हुए, तो इसके डायमेंशन हुए एम वन एल टू एंड टी टू द पावर ऑफ माइनस टू। इज दिस क्लियर एवरी वन? तो पॉइंट नंबर सेवन तक हमने सारे मैकेनिकल क्वांटिटीज को डिस्कस किया है। आफ्टर दिस वी विल सिलेक्ट सम इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज, एंड इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज में आपको सबसे पहले डिस्कस करना है करंट, इलेक्ट्रिक करंट। नाउ इलेक्ट्रिक करंट वी विल डायरेक्टली राइट द डाइमेंशंस एज एम जीरो एल जीरो टी जीरो आई रेस टू वन। और यू कैन ऑल्सो राइट एम जीरो एल जीरो टी जीरो ए टू द पावर वन। यू कैन राइट द डायमेंशन ऑफ करंट इन आइदर ऑफ द वे, आइदर आप I raise to 1 लिखो या फिर A raise to 1 लिखो। वंस यू नो द डाइमेंशंस ऑफ करंट, यू कैन राइट द डाइमेंशंस ऑफ द इलेक्ट्रिकल चार्ज। तो लेट्स डिस्कस हाउ वी कैन फाइंड द डाइमेंशंस ऑफ इलेक्ट्रिकल चार्ज। सो क्वांटिटी नंबर 9, इलेक्ट्रिकल चार्ज। तो चार्ज वी डिनोट एज क्यू, एंड दिस चार्ज इज कैलकुलेटेड एज करंट मल्टीप्लाइड बाय टाइम। चार्ज का यूनिट क्या है, कूलम, लेकिन लुक एट द फॉर्मूला, यू कैन डायरेक्टली फाइंड इट आउट। द डाइमेंशंस विल बी, मास तो नहीं है तो एम जीरो, ना लेंथ फैक्टर है तो एल जीरो, टाइम इज देयर मतलब टी टू द पावर वन, आई मींस करंट, सो वी कैन राइट ए टू द पावर ऑफ वन। यू आर क्लियर? सो दिस इज हाउ वी कैन फाइंड द डाइमेंशंस ऑफ द चार्ज, करेक्ट। नाउ वंस यू गेट द डाइमेंशंस ऑफ द चार्ज, यू कैन ऑपरेट फॉर द नेक्स्ट क्वांटिटी, that is EMF or potential difference. Now EMF हो या potential difference हो, it is calculated as work done to circulate a charge through the
कंप्लीट सर्किट और बिटवीन द टू पॉइंट्स ऑफ द सर्किट। अब इसे कैसे सिंप्लीफाई करें? वी नो वर्क डन को हमने कैसे सिंप्लीफाई किया है, इट इज फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, ओके, डिवाइड बाय चार्ज। नाउ टेल मी स्टूडेंट्स, व्हाट आर द डाइमेंशंस ऑफ द फोर्स? फोर्स इज मास इनटू एक्सेलरेशन, सो m1 L1 T टू द पावर -2। डिस्प्लेसमेंट है, मीटर में मेजर करते हैं, सो L टू द पावर ऑफ 1 डिवाइड बाय चार्ज। के लिए अभी हमने देखा, वी राइट दिस एज T रेज टू 1 एंड A रेज टू 1। तो इसको सिंप्लीफाई करो, वी कैन राइट m1 L1 एंड वो, सो L टू द पावर ऑफ 2। ये T1 ऊपर जाएगा तो -1, सो T टू द पावर -3 एंड A टू द पावर -1। ओके, मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स गेट कंफ्यूज व्हाइल फाइंडिंग द डाइमेंशंस ऑफ इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज। ओके, नाउ पॉइंट नंबर 11 इज इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। नाउ इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। नाउ स्टूडेंट्स, डू यू रिमेंबर द फॉर्मूला फॉर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी? द इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इज ऑल्सो डिनोटेड बाई ई, सो डोंट गेट कंफ्यूज। ईएमएफ को भी हम ई से डिनोट करते हैं एंड इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी को भी हम E से ही डिनोट करते हैं, राइट? ओके, एंड वी मेजर दिस एज पोटेंशियल डिफरेंस पर यूनिट लेंथ। नाउ डू वी नो द डाइमेंशंस ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस? यस, सो टेल मी, व्हाट आर द डाइमेंशंस वी हैव? वी हैव m1 l2 t रेज टू -3 a रेज टू -1। इसको हम करेंगे डिवाइड बाय द डाइमेंशंस ऑफ द लेंथ। अब लेंथ के डाइमेंशंस क्या है? l टू द पावर 1। ओके, इसे सिंपलीफाई करो, सो वी कैन राइट दिस एज m1 L1 ऊपर शिफ्ट हो जाए, सो L टू द पावर ऑफ -1, -1 एंड +2 विल बी +1, T रेज टू -3 एंड A रेज टू -1। सो दिस इज हाउ वी कैन फाइंड द डाइमेंशंस ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। ओके, जस्ट हैव अ लुक एट दिस, देन वी विल प्रोसीड विद द नेक्स्ट क्वांटिटी। डन। Now, once you know electric field intensity, let's talk about the magnetic field intensity. And this magnetic field intensity is also known as magnetic flux. Okay, now, sorry, it is known as magnetic induction. So let's work out for magnetic induction. Now, magnetic induction is denoted by which letter? B. Now, in MEC, we had studied the formula F is equals to QVB. राइट, तो यहां से बताइए बी के फॉर्मूला को हम कैसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं? दिस इज एफ डिवाइड बाय व्हाट? क्यू वी, वेयर क्यू इज द चार्ज एंड वी इज द वेलोसिटी। फोर्स को हम कैसे सिंप्लीफाई करते हैं? मास इनटू एक्सेलरेशन डिवाइड बाय क्यू इनटू वी। इज दिस क्लियर एवरीवन? ओके, नाउ टेल मी मास, सो मास के लिए वी विल राइट एम टू द पावर 1, एक्सेलरेशन है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो L1 एंड T रेज टू -2 डिवाइड। चार्ज के लिए हम लिखते हैं T1 एंड I रेस टू 1, करेक्ट, एंड वेलोसिटी के लिए हम लिखते हैं मीटर पर सेकेंड। मीटर पर सेकेंड मीन्स L1 एंड T रेस टू -1। नाउ स्टूडेंट्स, जस्ट सिंप्लीफाई दिस एंड सी व्हाट द रिजल्ट्स विल बी। इट विल बी m रेस टू 1, L1 एंड L1 गेट्स कैंसल्ड, मतलब L टू द पावर 0। ओके, T1 एंड -1, ये T रेज टू 0 हुआ, तो बचा क्या? सिर्फ T रेज टू -2, एंड दिस विल शिफ्ट इन द न्यूमरेटर, सो यू विल हैव I रेज टू -1। इज दिस क्लियर एवरीवन? ओके, सो वी हैव द डाइमेंशंस फॉर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी एज वेल एज मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी। ओके, आई विल जस्ट नोट डाउन दिस टू रिजल्ट्स साइडवाइज। सो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी के डाइमेंशंस m1 l1 t-3 एंड a-1। मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी जिसे हम कहते हैं मैग्नेटिक इंडक्शन के डाइमेंशंस है m1 l0 t-2 या एंड i-1 या फिर a-1। ओके, नाउ व्हाई आई नोटेड दिस टू रिजल्ट्स? बिकॉज दे आर गोइंग टू हेल्प अस टू गेट द डाइमेंशंस फॉर द नेक्स्ट फिजिकल क्वांटिटीज, राइट? सो द नेक्स्ट फिजिकल क्वांटिटी, दैट इज क्वांटिटी नंबर 13, इज मैग्नेटिक फ्लक्स। Okay, now this magnetic flux is denoted by the letter phi, and this is calculated as B multiplied by A, where B is a magnetic induction and A is the area. अब बताइए magnetic induction से dimensions क्या है? So dimensions है m1, l0, t raise to -2, a raise to -1, and area के dimensions क्या होते हैं? Area we measure in meter square, so it is l raise to 2. Correct. So if you simplify, you will have m1, l0 and l2 will gives you l to the power 2,
रेस टू माइनस टू एंड ए रेस टू माइनस वन। क्लियर एवरीवन? जैसे हमने मैग्नेटिक फ्लक्स के लिए ऑपरेट किया है, सेम वे वी कैन ऑपरेट फॉर व्हाट? इलेक्ट्रिक फ्लक्स। अब इलेक्ट्रिक फ्लक्स इज कैलकुलेटेड एज बी को हम रिप्लेस करेंगे ई से। ओके, इसे फाइव सफिक्स बी लिखते हैं, इसे फाइव सफिक्स ई लिखते हैं। तो बी को हमने रिप्लेस किया ई से, मल्टीप्लाइड बाय एरिया। नाउ स्टूडेंट्स टेल मी ई के डाइमेंशंस। सो ई के डाइमेंशंस है m1 l1 t-3 a-1। उसको करो मल्टीप्लाई बाय द डाइमेंशंस ऑफ एरिया। तो एरिया के डाइमेंशंस हुए l^2। करेक्ट? सो दिस वी कैन राइट एज m1। अब देखिए l1 एंड l2 विल गिव्स मी l^3, t^-3 एंड a^-1। इज दिस क्लियर एवरीवन? ओके, सो नाउ आई नो द डाइमेंशंस फॉर इलेक्ट्रिक फ्लक्स एज वेल एज मैग्नेटिक फ्लक्स। तो मैग्नेटिक फ्लक्स के डाइमेंशंस m1 l2 t-2 एंड a-1। ओके, इलेक्ट्रिक फ्लक्स के डाइमेंशंस है m1 l3 t^-3 एंड a^-1। ओके, नाउ वंस यू नो हाउ टू फाइंड द डाइमेंशंस ऑफ इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फ्लक्स, ओके, यू कैन ऑपरेट फॉर फ्यू मोर क्वांटिटीज, राइट? सो दिस इज क्वांटिटी नंबर 15। ओके, द नेक्स्ट क्वांटिटी दैट वी कैन डिस्कस इज सॉरी कोएफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्शन और कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन। नाउ कोएफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्शन इज डिनोटेड बाय द लेटर एल एंड द कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन इज डिनोटेड बाय द लेटर एम। ये दोनों भी कॉन्सेप्ट हमने ईएमआई इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स में डिस्कस किए हैं। नाउ हाउ डू वी कैलकुलेट दिस? द फॉर्मूला इज सिंपल, इट इज फ्लक्स डिवाइड बाय एरिया। ओके, दिस इज अ मैग्नेटिक फ्लक्स, कीप इन माइंड। ओके, नाउ इफ इट इज अ मैग्नेटिक फ्लक्स, आई विल यूज द डाइमेंशंस ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स। ओके, व्हाट आर द डाइमेंशंस वी हैव? वी हैव द डाइमेंशंस एज m1 l2 t^-2 a^-1। इसको हम करेंगे बाय द डाइमेंशंस ऑफ करंट। द करंट का डाइमेंशन a^1। सो इफ यू सिंपलीफाई दिस यू विल हैव m1 l2 t^-2। इसे ऊपर शिफ्ट कर दो, -1 -1, सो a^-2। ओके, तो यू मस्ट हैव नोटिस इफ यू आर क्लियर विद द फॉर्मूलाज। ओके, इफ यू नो द यूनिट्स यू कैन इजीली गेट द डाइमेंशंस ऑफ एनी फिजिकल क्वांटिटी। ओके, अब सीईटी में इस पे बेस्ड कौन से टाइप के क्वेश्चंस आते हैं? वेरी सिंपल, आई विल सिलेक्ट अ फ्यू क्वेश्चंस व्हिच वर आस्क्ड इन द सीईटी एग्जामिनेशन। वन ऑफ द क्वेश्चन वॉज इफ एफ इज इक्वल टू वाई डिवाइड बाय अंडर रूट ऑफ डी। ओके, दिस इज अ क्वेश्चन फ्रॉम द प्रीवियस पेपर। ओके, एफ इज द फोर्स एंड दिस डी इज द डेंसिटी एंड वी हैव टू गेट द डाइमेंशंस फॉर दिस वाई। तो सबसे पहले क्या करना है, यू डिजाइन द फॉर्मूला फॉर वाई। वाई का फॉर्म क्या होगा? इट इज एफ इंटू अंडर रूट ऑफ डी। अंडर रूट ऑफ डी मतलब d^2 1/2। करेक्ट? नाउ फोर्स को हम लिख देते हैं मास इंटू एक्सेलरेशन एंड डी इज द डेंसिटी। सो डेंसिटी वी राइट एज मास अपॉन वॉल्यूम। ओके, r^2 1/2। नाउ स्टूडेंट्स टेल मी व्हाट इज द यूनिट फॉर दिस m? ओके, द यूनिट फॉर m इज किलोग्राम। ओके, बट व्हाइल राइटिंग द डाइमेंशंस हाउ यू विल राइट दिस एज? यू विल राइट दिस एज m^1। एक्सिलरेशन का यूनिट क्या है? तो एक्सिलरेशन का यूनिट इज मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो इसे हम लिखेंगे l1 एंड t^-2। इज दिस क्लियर? अब यहां पे ऑपरेट करते हैं। मास है तो मास को हमने लिखा m^1। वॉल्यूम जो है उसे हम लिखते हैं l^3 बिकॉज वी मेजर इन मीटर क्यूब, r^2 1/2। करेक्ट? सो लेट्स सिंप्लीफाई फर्दर। दिस वी कैन राइट एज m^1 l^1 t^-2। ओके, एंड हियर वी हैव m^1 l^2। +3 ऊपर आ जाए तो -3, द होल r^2 1/2। करेक्ट? सो नाउ आई कैन राइट दिस एज m^1 l^2 1, ओके, t^-2। ओके, 1 × 1/2, सो यू विल हैव m^2 1/2 एंड l^2। इन दो पावर्स को मल्टीप्लाई करो, सो -3/2। करेक्ट? यू कैन सिंप्लीफाई दिस फर्दर। अब m वाले दो टर्म्स हैं, सो m^2, दोनों के पावर्स ऐड हो जाएंगे, सो वी हैव 1 + 1/2। सो इफ यू ऐड दिस विल बी 3/2। सो m का पावर इज 3/2। ओके, l के पावर्स क्या है? 1 - 3/2।
ओके, इफ यू टेक द एलसीएम दिस इज 2 - 3, दैट इज -1/2. सो एल का पावर होगा -1/2 एंड द पावर ऑफ टी विल बी -2. सो सी, इफ यू नो द बेसिक फॉर्मूलाज यू कैन इजीली ऑपरेट विद द डायमेंशन एनालिसिस. ओके, विल टेक वन मोर एग्जाम्पल और वन मोर प्रॉब्लम फ्रॉम द प्रीवियस ईयर पेपर. ओके, द प्रॉब्लम वॉज यू हैव टू गेट द डायमेंशन ऑफ प्लैंक्स कॉन्स्टेंट. तो प्लैंक्स कॉन्स्टेंट को हम डिनोट करते हैं एच से. ओके, और उसको डिवाइड करना है डायमेंशंस ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया से. ओके, नाउ वी शुड नो द फॉर्मूला फॉर बोथ द टर्म्स. प्लैंक्स कांस्टेंट कौन से फॉर्म में आता है? सो प्लैंक्स कांस्टेंट कम्स इन द फॉर्मूला ऑफ एनर्जी ऑफ फोटोन. तो एनर्जी ऑफ फोटोन को हम डिनोट करते हैं एच इंटू न्यू से. न्यू इज अ फ्रीक्वेंसी, तो फ्रीक्वेंसी को मैं एफ लिखता हूं. तो एच का फॉर्मूला क्या बनेगा? एच का फॉर्म बनेगा, तो डायमेंशन फाइंड करने के लिए हम पहले उनके फॉर्मूलाज को सिंप्लीफाई करते हैं. H इज अ प्लैंक्स कॉन्स्टेंट, I इज नॉट द करंट, रिमेंबर दिस अ मोमेंट ऑफ इनर्शिया. H को हम कैसे लिखेंगे? तो H इज रिटन एज F डिवाइड बाय द फ्रीक्वेंसी F. मोमेंट ऑफ इनर्शिया को हम लिखते हैं मास इनटू डिस्टेंस का स्क्वायर. ओके, एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू कि इफ यू वॉन्ट टू फाइंड द डायमेंशन ऑफ दिस. ओके, अब मुझे बताना एनर्जी के लिए हमें किसे याद रखना है? काइनेटिक एनर्जी. व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर काइनेटिक एनर्जी? हाफ एम वी स्क्वायर. एम है मतलब एम की पावर 1. ओके, एम वी स्क्वायर वेलोसिटी का स्क्वायर. तो डायमेंशन विल बी एल रेस टू 2 एंड टी रेस टू -2. व्हाट अबाउट फ्रीक्वेंसी? फ्रीक्वेंसी इज अ रेसिप्रोकल ऑफ टाइम पीरियड, राइट? सो द डायमेंशन विल बी टी रेस टू -1. एम का डायमेंशन क्या हुआ? सो एम टू द पावर 1. आर इज अ डिस्टेंस का स्क्वायर, मतलब एल रेस टू 2. करेक्ट. सो इफ यू सिंप्लीफाई दिस, m1 m1 गेट्स कैंसल, सो m टू द पावर 0. ओके, l2 l2 कैंसल, सो l टू द पावर 0. ओके, t रेस टू -1 अगर ऊपर शिफ्ट हो जाए तो इट विल बी +1. -2 एंड +1 विल बी t रेस टू -1. अब बताइए t रेस टू -1 इज अ यूनिट ऑफ व्हाट? ओके, और इट इज द डायमेंशन फॉर व्हाट? फ्रीक्वेंसी. ओके, सो द डायमेंशन ऑफ एच डिवाइड बाय द डायमेंशन ऑफ आई विल हैव द सेम डायमेंशन एज दैट ऑफ फ्रीक्वेंसी. सो ऐसे टाइप के बहुत सिंपल से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे इन द सीईटी एग्जामिनेशन. एज आई टोल्ड यू अर्लियर दैट देर आर 3 टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस कैन बी आस्क. ओके, तो फर्स्ट कैटेगरी वी हैड कवर्ड इन टूडेज क्लास. इन द नेक्स्ट क्लास आई विल टीच यू अबाउट द डायमेंशनल एनालिसिस. आई विल गिव यू अ लिंक फॉर द व्हाट्सएप ग्रुप इन विच यू कैन पोस्ट यूर डाउट्स सो दैट यू कैन quickly get the answers for your doubts. Okay, the link will be provided in the description box. I will also provide you the previous year's question papers, and if possible, I'll also provide the solution for the same. Thank you all.